दुनिया भर में लोग एक अजीब आवाज सुनते हैं पर सोर्स कहीं नहीं मिला। इसे तो हम कहते हैं यूके के ब्रिस्टॉल से लेके ताउस तक लोग एक लो वाइब्रेंट साउंड रिपोर्ट कर चुके हैं। साइंटिस्ट इंडस्ट्री और ईयर सेंसिटिविटी का कारण बताया, लेकिन मिस्ट्री अभी भी सॉल्व नहीं हुई। अगर तुम्हें आधी रात को एक अजीब और वाइब्रेंट साउंड सुनाई दे तो क्या तुम इग्नोर कर पाओगे? कमेंट में बताओ।